जे दिक्कत छै, की दिक्कत छै, की परेशानी छै? दर्द छै, पहले जे भेले रहा की भेले रहा? वो जे खुराक दवा दिले रही खांसी है ना। कितना दिन से? खांसी का बहुत दिक्कत 7-6 महीना से है। दवाई दे दिए बंद दे दिए रे खांसी बंद भए गेलै ने? खांसी अपन नहीं होती दवाई फिर दाम कहिया से खुले छै? करीब 7-2 साल 1 साल से 1.5 साल से